Present teacher. Hello champions, today we are going to study chapter 4 sound of vowel A. Students, हम लोग प्रीवियस क्लास में हम लोग ये स्टडी किए थे कि कौन कौन वॉवेल्स है, तो उसके एक बार हम लोग रिवाइज कर लेते हैं, फिर आज के टॉपिक पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स आप लोग बताओगे कि कौन कौन वॉवेल्स है। ए, E, I, O and U क्या है? तो ये वॉवेल्स है। इसको एक बार हम लोग राइट करके देखते हैं। कौन कौन वॉवेल है? A, E, I, O and U। ये क्या है? ये है वॉवेल्स। और इसी का यूज करके हम लोग आज स्टडी कर वर्ड्स बनाएंगे और उसे स्टडी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि आज का टॉपिक मेरा क्या है। बिफोर यू ऑल रीड द टॉपिक, आफ्टर दैट रीड द वर्ड्स। रीडिंग वर्ड्स विद द साउंड ए। इट मीन्स क्या करना है? इसको रीडिंग करना है। इस वर्ड्स को रीडिंग करना है विद साउंड ए। ये साउंड के साथ इसको क्या करना है? रीडिंग करना है। तो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि इसको कैसे रीड किया जाता है। FAT फैट। इसका साउंड क्या होगा? फॉर एट फैट। ऐसे ही CAT कैट। साउंड क्या होगा? को एट कैट। BAT क्या लिख करेंगे? बैट। अब इसको बोलेंगे कैसे? ब एट बैट। अगला क्या है? HAT क्या हुआ? हेड। अब इसको इसका साउंड क्या होगा? ह एट हेड। और हेड को क्या कहा जाता है? तो हेड को हेड में पढ़ना जाता है। अगला क्या है? SAT
एन पेन एफ ए एन फैन एफ ए एन फैन फ ए न फैन अगला क्या है सी ए एन कैन सी ए एन कैन क ए न कैन अगला क्या है एम ए एन मैन एम ए एन मैन म ए न मैन फिर से सुनो म ए न मैन आर ए एन रैन आर ए एन रैन र ए न रैन र ए न रैन अगला क्या है टी ए एन टेन क्या लिख करेंगे टी ए एन टेन सम क्या होगा ट ए न टेन ट ए न टेन अगला क्या है वी ए एन वैन वी ए एन वैन व ए न वैन व ए न वैन पी ए एन पेन पी ए एन पेन प ए न पेन प ए न पेन एक बार फिर से इसको रीड करेंगे विद साउंड ब एन पेन फ एन फैन क एन कैन म एन मैन र एन रैन ट एन टेन व एन वैन प एन पेन बी ए एन पेन एफ ए एन फैन सी ए एन कैन एम ए एन मैन आर ए एन रैन टी ए एन टेन वी ए एन वैन पी ए एन पेन ये लास्ट में क्या था ए एन ऐड करके हम लोग साउंड ए रीड किए थे अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं कैसे रीड किया जाता है सी ए पी कैप सी ए पी कैप क एप्पल कैप एम ए पी मैप एम ए पी मैप म एप्पल मैप एन ए पी नेप एन ए पी नेप और साउंड क्या होगा न एप्पल नेप न एप्पल नेप अगला क्या है एस ए पी सेप एस ए पी सेप स एप्पल सेप स एप्पल सेप अगला क्या है टी ए पी टेप अब इसका साउंड क्या होगा ट एप्पल टेप ट एप्पल टेप अगला क्या है एल ए पी लेप क्या लिख करेंगे एल ए पी लेप अब इसका साउंड क्या होगा ल एप्पल लेप लिसन अगेन ल एप्पल लेप